सर्दी बहुत ही बढ़ रही है और सर्दी के मौसम में आप इस सूप को अपनी डेली डाइट में शामिल करके देखिए, बहुत ही गुणकारी है। बीटरूट, कैरेट, टोमेटोज़, गार्लिक, जिंजर, ये तो खूबियों से भरपूर है सर्दियों के मौसम में। जी हाँ, सर्दी खांसी तो बहुत ही ज़्यादा फैल चुका है, आपको पता ही है। आप इस मौसम के अंदर, इस बीमारी के अंदर आप अगर इसको अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो आपके फेफड़ों पे वो जो इफ़ेक्ट होता है ना खांसी जुकाम का, वो बिल्कुल भी नहीं कर पड़ेगा। बहुत ही गुणकारी है, उसको इस्तेमाल करके देखिए। कुछ नहीं करना है, बॉईल करना है थोड़े गुड़ के साथ में, थोड़े नमक के साथ में। बस अब इसको बॉईल हो चुका है, अब इसको हम ग्राइंड करेंगे, स्ट्रेन करेंगे और हमारा सूप पीने के लिए बिल्कुल ही रेडी है। हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर्स के लिए बहुत ही लाभदायक है। जी हाँ।